आप सभी CHSL 2023 के स्टूडेंट का RKC पे बहुत बहुत स्वागत है। और हम लोग जो टेस्ट दे रहे हैं उसके एनालिसिस को आज मैं कर रहा हूं, क्योंकि अब आपका एग्जाम आ गया है। ठीक है, तो जो डेट दिया गया है 2 नवंबर 2023 को, उसमें आपका पास और फेल का जो रेशियो है, जो आप टेस्ट दे रहे हैं उसके आधार पर मैंने ये बनाया है। और फेल कितना % आपका चांस है, मैं उस पर कर रहा हूँ, पास पर ही फेल पे। तो ये रिजल्ट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ आपको इस जगह, आपको उसको देख के समझना है। समझना कैसे है वो आपको मैं समझाता हूँ कि ये जो रिजल्ट का जो मैं पार्ट बनाया हूँ, ये ABCD ग्रुप में इंडेक्स है, मतलब कि A to Z में नाम का इंडेक्स मैंने लगाया है। तो आपको अपना नाम और सिटी मैं वहाँ पे शो कराया हूँ। आप जो टेस्ट दे रहे हैं उसमें आपका मैंने एनालिसिस किया है ये कल के टेस्ट का। ठीक है, क्योंकि कल के टेस्ट में आप कितने बार पास किए हैं, कितने बार आप फेल किए हैं, कितने बार आपका अच्छा परफॉर्मेंस रहा है कि 99% एक्यूरेसी आपने दिया, मैंने वो सारे को यहाँ पे लगाया है। और उसके बाद फेल का परसेंटेज बताया है मैं कि कितना % चांस है कि आप फेल करेंगे। किसी का मैंने 0% चांस रखा है, मतलब कि वो 100% पास करेंगे। किसी का मैंने 33% रखा है चांस कि आप फेल करोगे, किसी का 17% है। तो मतलब है कि जिनका 0 है, मतलब कि 0 to लास्ट, 0 to 100 का % है। जितना कम अंक है उतना अच्छा आपका परफॉर्म है। ये जो परसेंटेज है फेल का है, तो 0 to लास्ट को सोचना है। अब मैं और क्या बता रहा हूं कि जिनका नाम अगर रेड कलर में शो कर रहा है, अगर किन्हीं का नाम रेड कलर में शो कर रहा है तो आप बहुत ही खतरे में हैं। ये आपको ध्यान देना कि अगर आपका नाम रेड कलर में है तो आप बहुत खतरे में हैं, आपका परफॉर्मेंस CHSL के हिसाब से नहीं है। ठीक है, जिनके नाम के बीच में कहीं कहीं पे लाल वाला वैल्यू आया है, जो उनका रिकॉर्ड है, नाम नहीं, जो उनका रिकॉर्ड में शो करा रहा हूं, अगर बीच में रेड कलर का भी वैल्यू आया है, रेड और व्हाइट में, तो आप थोड़े खतरे में हैं। ठीक है, तो आप अगर धैर्य पूर्वक मारेंगे, अच्छे से मारेंगे, आपका रिजल्ट कोई नहीं रोकेगा, आप एनी हाउ वहां पास करेंगे। और जिनमें रेड और व्हाइट कहीं है ही नहीं उनके रो में, वो फुल्ली सेफ है, कोई उनको रोकने वाला नहीं है। सिर्फ धैर्य से टेस्ट देना है, एकदम अच्छा होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। ठीक है, यही एक रेशियो है। फेल का परसेंटेज मैंने दिया है कि कितना % चांस है फेल होने का। जिनका 0% है, आपका पास का 100% एक्यूरेसी पे। ठीक है, तो इसी चीज को ध्यान से देना है और अपना नाम इसमें खोजना, इंडेक्स पे है, और देखना कि आपके सामने क्या लिखा हुआ है, कितना % चांस है आपका फेल होने का, मैंने वो दिया है। तो आप एक जब देखोगे तो इसको एक समझना कि बहुत ही मेहनत करके मैंने आपका ये रिकॉर्ड को एनालिसिस किया है और उसको यहाँ पे शो कराया है। ठीक है, तो अपना बेस्ट देने का प्रयास करना है और आपको मैं हर तरीके से रेडी कराया हूं। अगर आपके पास समय है तो आज 7:20 पर जो स्पेशल टेस्ट होगा उसको नियत समय पे दीजिएगा। उम्मीद है कि अगर आप उस टेस्ट को भी पास करते हैं अपने एग्जैक्ट टाइम पे, तो आपको वहां एग्जामिनेशन हॉल में भी कोई रोकने वाला नहीं है। क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में जो प्रेशर होता है, जो स्टार्टिंग में हड़बड़ाहट में जो घबराते हैं स्टूडेंट, उनका हाथ कांपने लगता है, बहुत तरह का वहां पे समस्याएं होती है। तो उस चीज को क्लियर करने के लिए जो हेजिटेशन है उसको अंत समय में एक बार और क्लियर कर लीजिए। ठीक है, ये जो स्पेशल टेस्ट होता है उसको दे के देखिए, इस वीडियो को एक बार नहीं 5 बार सुनिए, समझिए कि मैं कह क्या रहा हूं। ठीक है, अपना कोशिश करना है आपको बेहतर करने का। उसके लिए जितना भी प्रयास हो सका RKC ने आप लोग को साथ दिया है, आपको प्रयास करवाया है, और कोशिश करने से ही कोई मुकाम हासिल होता है। आज जो आपका इस रिजल्ट में नाम आया, जिसपे कि आपका परफॉर्मेंस अच्छा हुआ, जिससे कि आपने एक बेहतर प्रदर्शन करके आज के लिए आपका एडमिट कार्ड जारी हुआ, डिपार्टमेंट ने सब क्लियर किया है, तो इसके हिसाब से जो आप ये एनालिसिस देख रहे हैं, ये मौका आपको चूकना नहीं है। अपना बेस्ट देने का प्रयास करना। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम RKC। ओके, थैंक्स। और इस वीडियो को लास्ट तक सुनिएगा, देखिएगा, समझिएगा। कोई भी डाउट होगा आप इस वीडियो में